आपके प्लांट में प्रोडक्शन स्लो है? तो लाओ स्टीम बॉयलर और दो अपने बिजनेस को टर्बो स्पीड। चलता है लकड़ी, गैस, बायोवेस्ट, गोबर से दूध उबालो, खोया बनाओ, मिठाई पकाओ, सब एक ही सिस्टम से। हाई प्रेशर, फास्ट स्टीम, कम ईंधन में ज्यादा काम। अब ना बिजली की टेंशन, ना टाइम की बर्बादी। इंस्टॉल करो आज ही जयपुर स्टीम एनर्जी का भरोसेमंद स्टीम बॉयलर। कॉल नाउ। कमाओ ज्यादा, जलाओ कम। जयपुर स्टीम एनर्जी, भाप में है ताकत।